भारत माता के अमर पुत्र, कारगिल विजय के सेनानी, सीमा के रक्षक, अडिग वीर, तुमको मेरे शतकोटि नमन। जब शांत हिमालय धधक उठा, झरनों से ज्वालाएं फूटी, जल उठा स्वर्ग फिर धरती का, तब दिल्ली की निद्रा टूटी। बज उठी भयंकर रणभैरी, पत्थर पत्थर हुंकार उठा, केसर की क्यारी क्यारी से पौरुष का सुर झंकार उठा। कर उठा अग्नि की वृष्टि व्योम, हो उठे दुग्ध धरती गिरिवन। लाहौर घोषणा की व्यापक चर्चा में उलझा था स्वदेश, चुपके चुपके उस तरफ शत्रु घुस आया धरकर छद्मवेश। नापाक पाक के मंसूबे जाहिर हो गए एक क्षण में, पर मुंह की खानी पड़ी उसे अपने ही प्रयोजित रण में। हारा फिर चौथी बार युद्ध, भागा लेक शेष प्राण का धन। तुमने निज पौरुष से असंख्य अरियों के मस्तक तोड़ दिए, कारगिल बटालिक द्रास आदि गिर शिखर शत्रु ने छोड़ दिए। वे छद्म वेशधारी सैनिक तुमने ही मार भगाए थे, चोटी चोटी पर विजय केतु तुमने चढ़कर फहराए थे। पाकिस्तानी षड्यंत्र ध्वस्त कर तुमने किया पूर्ण निज प्रण, यौवन का लहू भाया धोया हिमगिर के माथे का कलंक। अनगिन प्राणों के रत्न लुटा, कर दिया सुसज्जित राष्ट्र अंक। बोंदे सुनी हो गई किंतु गौरव से उन्नत हुआ भाल, सो गए काल की गोदी में बनकर दुश्मन के महाकाल। कर रहा याद बलिदान राष्ट्र है, द्रग सनीर हम जन गणमन। तुम आगे बढ़े राष्ट्र पीछे से, हर हर महादेव बोला, दुश्मन की गोली गोली का बनकर जवाब छूटा गोला। हो गए अमर बलिदान वीर, धरती का कण कण कहता है, जिनके कारण संपूर्ण राष्ट्र दिन रात चैन से रहता है। अर्पित करता है राष्ट्र तुम्हें बद्धांजलि श्रद्धांजलि पावन। सुरेश कुमार शुक्ल, संदेश।